मुश्किल ज़रूर है, लेकिन मेहनत से हर मंजिल आसान हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सनशाइन इंस्टीट्यूट बयाना के यूट्यूब चैनल पर। मैं अतन शर्मा, डायरेक्टर ऑफ सनशाइन इंस्टीट्यूट बयाना। आज का दिन हमारे सनशाइन इंस्टीट्यूट के लिए बहुत खास है, क्योंकि आज हमारे इंस्टीट्यूट के पराक्रम टाइपिंग बैच के होनहार स्टूडेंट अपनी मेहनत और प्रतिभा को साबित करने के लिए टाइपिंग प्रतियोगिता में हिस्सा ले रहे हैं। यह केवल एक प्रतियोगिता नहीं है, बल्कि यह एक मौका है अपने कौशल को परखने का और अपने हुनर को दिखाने का। मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि हर एक कीबोर्ड की कुंजी में छिपा है आपके सपनों का दरवाज़ा। उसे खोलने के लिए केवल आपके प्रयासों की चाबी की ज़रूरत है। तो तैयार रहिए, अवसर कभी भी आ सकता है। सफलता आपका इंतज़ार कर रही है। इसे अपनी मेहनत और लगन से हासिल करें। सभी को मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।